नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंजलि और आप सभी का स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाने जा रहे हैं इमोजीज फ्राइज, जो कि स्पेशली बच्चों के लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल के नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाएं। सबसे पहले आधा किलो उबले हुए आलू लेंगे। इन्हें मैंने उबाल कर छील लिया है। अब एक मैशर की हेल्प से अच्छे से इन्हें मैश कर लेंगे। आलू जब थोड़े गर्म होते हैं तब उन्हें मैश करना थोड़ा आसान होता है और अच्छे से मैश भी हो जाते हैं। ये उबले हुए आलू अच्छे से मैश हो चुके हैं, तो फ्राइज बनाना शुरू करते हैं। अब इसमें 1/4 कप मैदा डालेंगे, 4 बड़े चम्मच ब्रेड क्रम्स, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, नमक डालेंगे अपने स्वाद अनुसार, 1/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि ये बच्चों के लिए है तो ज़्यादा मिर्च का इस्तेमाल ना करें, 1 चम्मच चाट मसाला और 3 बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। अब इसे हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक डो तैयार कर लेंगे। क्योंकि आलू में मॉइस्चर होता है तो डो इजीली तैयार हो जाएगा। पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है इसमें। अब इसमें 1 चम्मच ऑयल डालेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोबारा। ये डो तैयार हो चुका है। अब मैदा को इस तरीके से फैला लेंगे। अभी डो को ऐसे गोल बनाकर मैदा पे रख देना है और हाथ से इस तरीके से इसे फैला लेंगे। अब इस पे थोड़ी सी सूखी मैदा डालेंगे और एक बेलन की हेल्प से इसे फैला लेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। अब एक बैंगल लेंगे जो भी शार्प एजेस की हो और उसे इस तरीके से रख देंगे। हल्के से प्रेशर से इसे दबाना है। हम बैंगल को हटा देंगे। ये प्रॉपर राउंड शेप हमें मिल गई है। अब इसे एक स्पून के पीछे के पार्ट से इस तरीके से उठा लेंगे और एक प्लेट पर इसे रख लेंगे। इसी तरीके से सारे सर्कल तैयार कर लेंगे। अब इनका इमोजी फेस तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने मार्कर का कैप लिया है। ये इस तरीके से आईज बनाएंगे। अब एक नाइफ की हेल्प से इसका माउथ बनाएंगे। अब एक स्पून की हेल्प से इसे निकाल लेंगे प्लेट से और दूसरी प्लेट पर रख देंगे। इसी तरीके से बाकी के इमोजीज भी तैयार कर लेंगे। आप किसी भी शेप के इमोजी बना सकते हैं या फिर आपके बच्चों को जो भी पसंद हो। इमोजीज तैयार हो चुके हैं, तो अब इन्हें आधे घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रख देंगे। रेफ्रिजरेटर से निकालने के बाद इन्हें एक बार फिंगर से चेक कर लीजिए, ये थोड़े टाइट हो जाएंगे। रेफ्रिजरेटर से निकालने के बाद इन्हें फ्राई करना आसान हो जाता है, तो अब इन्हें फ्राई कर लेंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे और इसमें कुकिंग ऑयल डालेंगे। ऑयल गरम हो चुका है, तो अब इसमें इमोजीज डालेंगे। इन्हें मीडियम हाई फ्लेम पर फ्राई करना है।
एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाने के बाद इन्हें पलट देना है। दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो अब इन्हें पेपर टॉवल पे निकाल लेंगे और इसी तरीके से बाकी सारे इमोजीज भी फ्राई कर लेंगे। ये इमोजी फ्राइज तैयार हैं, तो अब इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं और आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आएंगे, तो उन्हें ज़रूर बना के खिलाइएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो नीचे लाइक का बटन दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।